लगातार खांसी में लाभदायक घरेलू उपाय सामग्री एक। मुलेठी 1 चम्मच पाउडर दो। काली मिर्च 5 से 6 कुटी हुई। 3 शहद 1 चम्मच 4 पानी। 2 कप बनाने की विधि एक। पानी में मुलेठी और कुटी हुई काली मिर्च डालकर 10 मिनट तक उबालें। 2 छानकर शहद मिलाएं और गुनगुना पिएं। फायदे एक, खांसी और गले की खराश में राहत मिलती है। 2 श्वसन तंत्र साफ होता है। 3 इम्यूनिटी मजबूत होती है।